Welcome to my TI YouTube channel. आज के इसमें बात बताना how to fix LG IMS service has stop problem in your Android phone and Samsung IMS service keeps stopping problem. ये एरर को किस तरह से सॉल्व करते हैं अपने मोबाइल में, वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए उस वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको फॉलो बिलो स्टेप्स फॉर कंप्लीट सोल्यूशन, आपको बिलो स्टेप्स मैंने हाईलाइट किया है कि आपको स्टेप्स फॉलो करना होगा, उसके बाद ही आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको गो टू सेटिंग्स में जाना है अपने मोबाइल की। उसके बाद आपको क्लिक ऑन ऐप्स, वहाँ पे ऑप्शन शो होगा, ऐप्स क्लिक करना है। उसके बाद जैसे आप ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे ऊपर राइट साइड में 3 डॉट शो होंगे, राइट साइड उस पर आपको क्लिक करना होगा, डॉट्स पे 3 डॉट्स पे वहाँ पे ऑप्शन शो होगा रीसेट ऐप प्रेफरेंस, उस पर आप क्लिक करें। उसके बाद क्लिक ऑन रीसेट आएगा, उस पर आप क्लिक करना। उसके बाद आफ्टर दैट सर्च मैसेजेस ऐप एंड क्लिक ऑन इट, then scroll down a little bit, click on storage, then click on clear data, then click on OK. After this just go to back in app section, आपको ऐप सेक्शन में वापस जाना है फिर से। उसके बाद वहाँ से ऑप्शन शो होगा, जो सिंबल आएगा गो टू फिल्टर एंड सॉर्ट, वो आपको सिंबल पे क्लिक करना होगा। उसके बाद वहाँ पे एनेबल ऑप्शन शो सिस्टम ऐप करके रहेगा, वहाँ पे उसको आपको एनेबल करना होगा। वहाँ पे आपके पास डिसेबल रहेगा, उसको आपको एनेबल करना होगा। देन क्लिक ऑन ओके, go to app section and search IMS. IMS services app will appear, click on it, app IMS services का वहाँ पे शो होगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके स्टोरेज शो होगा, स्टोरेज पे क्लिक करना होगा। उसके बाद क्लिक ऑन क्लियर कैचे, देन क्लिक ऑन फोर्स स्टॉप, देन क्लिक ऑन ओके, देन रिस्टार्ट योर मोबाइल वन टाइम, योर प्रॉब्लम विल बी फिक्स। आपको एक बार अपना मोबाइल रिस्टार्ट करना होगा, उसके बाद ये जो आपका एरर है IMS का ये बिल्कुल आपका फिक्स हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।